ये जो रेंज रोवर है 2022 मॉडल, तो ना ये गाड़ी में कंप्लेन आई थी मिसफायर, और स्मोक भी मार गया बैक साइड पे ब्लू कलर का। तो ये देखिए ये क्या है? सारा इंजन वाले इसमें जा रहा है सफ़र में, तो जा क्यों रहे हैं ये इसकी वजह से। ये टैबलेट कवर ख़राब है इसका, पीसी लीक है, वो इधर थ्रो करता है ऑयल।